देखिए आराम से आगे स्टेप पर देख पर नूरा नूरा बंद करें बस तुम लोग बाहर आ जाओ। आपके ये ले रहा हूँ, ये बनता नहीं है इस तरीके से आपका करना, ये जबरदस्ती हो रहा है, जो भी हो रहा है जबरदस्ती हो रहा है। मैं ज्यादा देंगे उल्टी आ जाएगी, गिलास पी लिया यार, इतना ही आप भी इतना ही पीते हो ना। अब आपको हुक्म दे दिया किसी ने तो आपने मुझे मारना है। ये नाश्ता कर लेंगे, नाश्ता हो गया, जूस पी लिया नाश्ता मैं जूस पी लिया, 3-4 चमचे दलिया 3-4 चम्मच लाई, इधर रखें इसे, इधर रखें। गरम है ठंडा मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूँ, ये मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूँ क्योंकि आप जबरदस्ती कर रहे हैं। मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूँ क्योंकि आप जबरदस्ती कर रहे हैं। गरम है, अच्छा ना करेंगे। मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूँ, ये जबरदस्ती कर रहे हैं आप लोग। ये नहीं करनी चाहिए आपको। मेरी फ्री विल है, मैंने खाना खाना है या नहीं खाना। ये अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं मैं। ये अब जूस ना डालना, और मैं शुगर का मरीज हूं। नहीं टफ नहीं डालना। ये मैं अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं, ये मैं अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं। ये ठीक नहीं है जो आप कर रहे हैं। ये मेरे साथ जबरदस्ती असॉल्ट है, मुझे आप लोग हरासा करके ये काम कर रहे हैं, ये दुरुस्त नहीं है। आप लोगों ने जिस तरह मुझे उधर जकड़ा है, उसके बाद मेरी दाढ़ी आपने उतारी है, ये दुरुस्त नहीं है। आपने 4-5 चम्मच गए थे, आपकी फिल्म भी बन गई, मैंने खा भी लिया, बस कर दिया। अब जाएं आप लोग। मैं जूस नहीं पी भाई, शुगर है मुझे, को अकल को हाथ मार, बीमार हो जाऊंगा। दिमाग नहीं है सर, लस्सी से मेरे मोशन लग जाते हैं, पहले लग चुके हैं। जूस का पूरा ग्लास पी लिया है, दलिया खा लिया, बहुत है, अब बात करो। नहीं खा सकता, दलिया खा लिया आपने जो कहा था, बहुत हो गया। नहीं, मैं कुछ नहीं लेना चाहता। भाई ये सुबह का पड़ा हुआ है, पेट खराब हो जाएगा। ये पिया तेरे सामने एक गिलास, नहीं ये सुबह का है, मेरे सामने पड़ा हुआ है। अच्छा उसमें और डाल दे, उसमें 2 घूंट और डाल दे, उसमें 2 घूंट। देखिए आराम से आगे स्टेप पर देख पर नूरा नूरा बंद करें बस तुम लोग बाहर आ जाओ। आपके ये ले रहा हूँ, ये बनता नहीं है इस तरीके से आपका करना, ये जबरदस्ती हो रहा है, जो भी हो रहा है जबरदस्ती हो रहा है। मैं ज्यादा देंगे उल्टी आ जाएगी, गिलास पी लिया यार, इतना ही आप भी इतना ही पीते हो ना। अब आपको हुक्म दे दिया किसी ने तो आपने मुझे मारना है। ये नाश्ता कर लेंगे, नाश्ता हो गया, जूस पी लिया नाश्ता मैं जूस पी लिया, 3-4 चमचे दलिया 3-4 चम्मच लाई, इधर रखें इसे, इधर रखें। गरम है ठंडा मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूँ, ये मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूँ क्योंकि आप जबरदस्ती कर रहे हैं। मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूं क्योंकि आप जबरदस्ती कर रहे हैं। गरम है, अच्छा ना करेंगे। मैं अंडर प्रोटेस्ट खा रहा हूं, ये जबरदस्ती कर रहे हैं आप लोग। ये नहीं करनी चाहिए आपको। मेरी फ्री विल है, मैंने खाना खाना है या नहीं खाना। ये अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं मैं। ये अब जूस ना डालना, और मैं शुगर का मरीज हूं। नहीं टफ नहीं डालना। ये मैं अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं, ये मैं अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं। ये ठीक नहीं है जो आप कर रहे हैं। ये मेरे साथ जबरदस्ती असॉल्ट है, मुझे आप लोग हरासा करके ये काम कर रहे हैं, ये दुरुस्त नहीं है। आप लोगों ने जिस तरह मुझे उधर जकड़ा है, उसके बाद मेरी दाढ़ी आपने उतारी है, ये दुरुस्त नहीं है। आपने 4-5 चम्मच गए थे, आपकी फिल्म भी बन गई, मैंने खा भी लिया, बस कर दिया। अब जाएं आप लोग।
मैं जूस नहीं पी भाई, शुगर है मुझे को अकल को हाथ मार, बीमार हो जाऊंगा। दिमाग नहीं है सर, लस्सी से मेरे मोशन लग जाते हैं, पहले लग चुके हैं। जूस का पूरा ग्लास पी लिया है, दलिया खा लिया, बहुत है, अब बात करो। नहीं खा सकता, दलिया खा लिया आपने जो कहा था, बहुत हो गया। नहीं, मैं कुछ नहीं लेना चाहता। भाई ये सुबह का पड़ा हुआ है, पेट खराब हो जाएगा। ये पिया तेरे सामने एक गिलास नहीं, ये सुबह का है, मेरे सामने पड़ा हुआ है। अच्छा उसमें और डाल दे, उसमें 2 घूंट और डाल दे, उसमें 2 घूंट